सर्दी के मौसम में बच्चे हों या बड़े हों, उनको खांसी, नज़ला जुकाम की शिकायत तो होती ही है। आज मैं आपको एक ऐसा इफेक्टिव तरीका बताने वाली हूँ कि इस सर्दियों में ना तो खांसी होगी और ना नज़ला और जुकाम। सबसे पहले ले लें 4-5 तुलसी के पत्ते, जिसमें एंटीवायरल प्रॉपर्टीज होती हैं और साथ में आपकी इम्यूनिटी को भी बूस्ट करती है। थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा, जो आपकी बलगम को पतला करके बाहर निकालता है। 2 काली मिर्च और 2 लौंग, ये भी बलगम को पतला करने में और लंग्स को डिटॉक्स करने में बहुत ही इफेक्टिव होती है। और इसमें थोड़ी सी हल्दी, जो कि अपने एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज से सूजन को कम करती है। और जरा सा गुड़ एक पैन में इतना उबालें कि 1 कप के करीब रह जाए। तो इसको आप दिन में 2 बार पीजिए और बलगम और रेशा और खांसी बाय बाय।